بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لينزلن عيسى ابن مريم إماما وحكما ثم لئن قام على قبري فقال يا محمد لأجيبنه صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز سامعین مسلک اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے غیرت مند غیور مسلمان بھائیوں 12 اکتوبر 2014 جو اب تقریباً 13 اکتوبر میں ان قریب داخل ہو جائے گی تحفظ ختم نبوت کانفرنس حق نواز پارک ڈیرہ اسماعیل خان میں تشریف لانے والے میرے قابل قدر سامعین اسٹیج پر بیٹھے ہوئے زعماء ملت قائدین امت میں ان تمام حضرات کی موجودگی میں آپ حضرات کی خدمت میں جس موضوع کو بیان کرنے لگا ہوں وہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول من السماء. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آسمان سے اتریں گے, اس کے بارے میں ملت اسلامیہ کا عقیدہ ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک قیامت سے پہلے زمین پر بھیجیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آنا ہے, دو فرشتوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے آنا ہے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام بتاتے ہیں حضرت عیسیٰ کے بال مبارک سے پانی یوں ٹپک رہا ہوگا جس طرح ابھی غسل یا وضو کر کے انسان آئے اور جال بالوں سے پانی بہ رہا ہوتا ہے. حضرت عیسیٰ دنیا میں آئیں گے, انصاف اور عدل سے اس زمین کو بھر دیں گے. تقریباً 40 سال کا عرصہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس دنیا میں گزارنا ہے, اور اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر مبارک حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مدینہ منورہ میں روض اقدس کے ساتھ بن جانی ہے. جو لوگ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر پہ حاضری کا شرف حاصل کر چکے ہیں, مجمع میں کم اسٹیج پہ زیادہ, آپ ان حضرات سے پوچھ سکتے ہو رسول اللہ کے روض اقدس کی طرف منہ کر کے بندہ ٹھہرے تو وہاں حضور پاک کی جالیے مبارک پہ 4 قسم کے سوراخ اور نشان ملتے ہیں. ایک سوراخ پہ لکھا ہے ہذا مقام محمد الرسول اللہ, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مبارک کی جگہ ہے. ایک جگہ پہ لکھا, ایک سوراخ پہ لکھا ہے ہذا مقام ابی بکر, یہ حضرت ابو بکر صدیق کی قبر مبارک ہے. ایک مقام پہ لکھا ہے ہذا مقام عمر, یہ حضرت عمر فاروق کی قبر مبارک ہے. چوتھا نشان خالی چھوڑ دیا گیا ہے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی روایت حضرت باہ کے واسطے سے کنز الامال میں ہے یدفن و معیا, اس جگہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام میں آ کر دفن ہونا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہ شخصیت ہیں جن کو اگر ہم نے دیکھنا ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے ہمیں انبیاء کرام کو دیکھنا پڑے گا. بلکہ میں ایک بات اور کہوں, آج دنیا میں 4 مذاہب ایسے ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہ ایمان رکھنے کا دعویٰ رکھتے ہیں. ایک مذہب کا نام یہودیت ہے, ایک کا نام عیسائیت ہے, ایک کا نام قادیانیت ہے, ایک کا نام مسلمانیت ہے. یہ 4 مذاہب حضرت عیسیٰ کو تسلیم کرتے ہیں. یہودیوں کے مطابق وہ حضرت عیسیٰ کو پھانسی دے چکے ہیں,
हैं। ईसाइयों के मुताबिक हजरत ईसा फांसी दिए जाने के बाद आसमान पे जा चुके हैं। कादियानियों के मुताबिक हजरत ईसा फौत हो चुके हैं। अहले इस्लाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जैसे बगैर बाप के मानते हैं वैसे आसमान पे मानते हैं। मेरे भाइयों याद रखना, मिर्जा कादियानी ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम होने का दावा किया और फिर इसके दावे को देखो तो अकल दंग रह जाती है कि ऐसा कम अकल कम ज़र्फ बल्कि बेअकल इंसान अपने आप को नबी होने का दावा कैसे करता है। एक जगह कहा मैं ईसा हूं, आईना कमालात इस्लाम में लिखा है ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पे है। एक जगह कहता है हजरत ईसा फौत हो गए हैं, इज़ालतुल अवहाम में लिखता है हजरत ईसा आसमान में मौजूद है। अब मिर्जा कादियानी से हम पूछ सकते हैं कि आप अपने आप को ईसा अलैहिस्सलाम बताते हो, आपके वालिद मौजूद हैं, आपकी वालदा मौजूद हैं, आपका खानदान मौजूद है। कुरान करीम हजरत ईसा को समझने के लिए एक नजरिया और उसूल देता है। कुरान करीम ने बताया इन मसला ईसा इंदल्लाही कमसली आदम खलकहु मिन तुराब। लोगो ईसा को समझना है, हजरत आदम को समझो, हजरत ईसा को परखना है, हजरत आदम को परखो, ईसा पे ईमान लाना है। बिल मुशाहिदा हजरत आदम को देखो, हजरत आदम की शख्सियत देखोगे ईसा अलैहिस्सलाम की शख्सियत समझ आएगी। वो भी बगैर वालिद के पैदा हुए हैं, ये भी बगैर वालिद के पैदा हुए हैं। अमूमन मुफस्सरीन ने यही कलाम किया है इन मसला ईसा इंदल्लाही कमसले आदम। बाप उसका भी नहीं है, बाप इसका भी नहीं है, बल्दियत उनकी भी नहीं है, बल्दियत इनकी भी नहीं है। लेकिन मैं एक कदम बढ़ के मुफस्सरीन आनाफ की रोशनी में एक और बात बयान करने लगा हूं। मेरे भाइयों आनाफ के मुफस्सरीन ने लिखा है इस आयत मुबारका की तह में मंदा होता मार के देखे तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दो सिफतें नजर आती हैं। हजरत आदम की एक सिफत सिफत हुबूत है, एक सिफत सिफत नुज़ूल है। सिफत हुबूत का माना हजरत आदम जमीन पे आए हैं, सिफत सऊद का माना हजरत आदम जन्नत गए हैं। खलकहु मिन तुराब अल्लाह ने मिट्टी से हजरत आदम को पैदा किया है, पैदा करने के बाद जन्नत में ठिकाना दिया है, इसे सिफत सऊद कहते हैं। बुलंदी पे गए हैं, हजरत आदम से भूल हो जाती है, फनासिया कहकर हजरत आदम की भूल की कुरान तस्रीह करता है। फिर उसके बाद सिफत जो है वो हुबूत की नाजिल होती है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जमीन पे नीचे आते हैं। अब कुरान करीम बताता है इन मसला ईसा इंदल्लाही कमसले आदम। अगर आदम अलैहिस्सलाम को देखो ईसा अलैहिस्सलाम समझ आते हैं। अगरचे हजरत ईसा का ऊपर जाना कुरान पाक में मौजूद है, या ईसा इन्नी मुतवफ्फी का वराफे हो कहलैया कहकर अल्लाह रब्बुल इज्जत हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की मुकम्मल आसमान पे रवानगी की बात करते हैं, लेकिन आसमान से नीचे उतरना आज का दियानियत कहती है कुरान पाक से साबित नहीं है। मैं बबांगे दाल कहूंगा कुरान पाक से हजरत ईसा का नुज़ूल साबित है, कुरान पाक से हजरत ईसा का वापस आना साबित है। ये आयत बताती है इन मसला ईसा इंदल्लाही कमसले आदम। अगर हजरत ईसा को समझना है, हजरत आदम को देखो, हजरत आदम की सिफत सऊद नजर आई कि वो ऊपर गए हैं, हजरत ईसा की सिफत सऊद कुरान ने बयान की वो ऊपर गए हैं। अगर हजरत आदम ने सिफत सऊद के बाद सिफत हुबूत यानी नीचे आए हैं, अगर सिफत हुबूत को नजरअंदाज कर दिया जाए फिर कुरान ने मिसाल कैसे दी है। मिसाल तो वो होती है जो दोनों एक तरह के हों। मैं कहूँ मेरी पगड़ी हमारे ज़िलीलाल अमीर की पगड़ी से मुशाबे है, हम मिसल है उस्ताद ज़िल मुकर्रम की पगड़ी की तरह कपड़ा है, ये तब बनेगा जब दोनों एक हो जाए। अगर मैं कहूँ हजरत ख्वाजा साहब की पगड़ी मेरी पगड़ी की हम मिसल है, आप कहोगे ना ना मुशाहिदे के खिलाफ है, वो आप कपड़ा है ये आप कपड़ा है। अब आप कहोगे हजरत ईसा ऊपर गए हैं वो नीचे नहीं आएंगे, नुज़ूल नहीं होगा। अल्लाह फरमाते हैं जैसे आदम को नुज़ूल हुआ है वैसे ईसा को नुज़ूल होना है।
यह कैसे हो सकता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सिफत हुबूत न मानी जाए। मेरे भाइयों, कुरान करीम के बाद मैं एक हदीस नबविया की तरफ आने लगा हूँ। हदीस पाक में हुजरत पाक अलैहिस्सलाम ने हजरत ईसा का उतरना बताया है। आप मकमल जवाद उठाओ, आपकी मर्जी कंजुल उम्माल उठाओ, आपकी मर्जी अकरातुल हिसान उठाओ, आपकी मर्जी आप इसके साथ साथ कंजुल उम्माल उठाओ, आपकी मर्जी खिलिया उठाओ, आपकी मर्जी। इन तमाम मुहद्दिसीन ने हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के वास्ते से हुजरत पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान नकल किया है। हुजरत पाक फरमाते हैं, लैन ज़िलन ईसा इब्न मरियम, एक वक्त आएगा हजरत ईसा नीचे आएंगे, इमाम व हकमा इमाम और हाकिम बन के आएंगे, वल हतलन खंजीरा यहूदियत खत्म कर देंगे, वल अक्सरन सलीबा ईसाईयत को मिटा देंगे, वल यातजन अलैहिल मालू फला यकबलनहु, माल इतना होगा हजरत ईसा पे पेश किया जाएगा, हजरत ईसा ठुकरा देंगे। फिर हुजरत पाक ने जहां ये चार निशानियां बताई हैं, हजरत ईसा नाजिल होंगे, इमाम और आदिल होंगे, यहूदियत खत्म करेंगे, ईसाईयत खत्म करेंगे, माल कबूल नहीं करेंगे। वहां पांच में निशानी भी इसी नबी ने बताई है, वहां पांच में निशानी भी इसी हदीस में मौजूद है। पर अफसोस का मकाम है, जहां ये चार निशानियां बयान की जाती हैं, वहां पांच में निशानी को छोड़ दिया जाता है। हम दीन पूरा मानते हैं, मसलक पूरा मानते हैं, उलमा को पूरा मानते हैं, हम हदीस भी पूरी मानते हैं। हजरत पाक अलैहिस्सलाम ने पांचवी निशानी बताई, फरमाया आदिल आएंगे, हाकिम आएंगे, यहूदियत ईसाईयत मिटा के आएंगे, माल ठुकरा के आएंगे, सम्मल इन काम अला कबरी, फिर मेरी कबर पे आएंगे, फकाल या मोहम्मद मुझे सलाम करेंगे, लव जी बन्ना हूं मैं सलाम का जवाब दूं। निशानियां इस नबी ने बताई हैं, वहां पांचवी निशानी भी हुजरत पाक अलैहिस्सलाम बता रहे हैं। अब मैं कादियानियों से पूछ सकता हूं, कादियानियों लो मुमा की मौत लो, तुम अपने मिर्जा को ईसा मानते हो, बताओ ये हाकिम रहा है? जवाब नफी में है। इसने ईसाईयत मिटाई है? जवाब नफी में है। यहूदियत खत्म की है? जवाब नफी में है। क्या इसके दौर में माल मौजूद था? ये कबूल न करता, ये तो माल का लालची था। 50 किताबों का चंदा लेके 5 किताबों को छापने वाला, 45 किताबों का पैसा हड़प करने वाला, ये ईसा कैसे हो सकता है? चलो इस सात निशानियों के बाद पांचवी निशानी पे आते हैं। क्या कादियानी हजूर की कब्र पे गया है? नहीं गया। सलाम पड़ा है? नहीं पड़ा। इससे जवाब मिला है? नहीं मिला। ये कैसे हो सकता है? कैसे कहा जा सकता है? एक बात और भी समझिए, हुजरत पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र पे हजरत ईसा सलाम पढ़ रहे हैं। मेरे भाइयों, हजरत ईसा नीचे आएंगे, यहूदियत और ईसाईयत का फितना खत्म है, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की कबर पे सलाम पढ़ रहे हैं और हुजूर जवाब दे रहे हैं। हजरत कारी मोहम्मद तैयब कासमी बानी दारुलूम देवबंद के मायानाज पोते, 40 साल तक दारुलूम देवबंद की मस्जिद पे बराजमान रहने वाली शख्सियत फरमाते हैं, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम तो सलाम सजाम का जवाब एक एक उम्मती को देते हैं। नबी की कब्र पे सलाम पढ़ो, आका इनामदार खुद सुनते हैं, दूर से पढ़ो, फरिश्ते हजरत पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर देते हैं। आलो सुन्नत वल जमात मुत्तफिक हैं, लेकिन किसी आदमी को बज़ाहिर सलाम का जवाब सुनाई नहीं देता। इस्तिस्नाइयात अपनी जगह है, शेखुल अरब का वाक्या अपनी जगह है, अकबी का वाक्या अपनी जगह है, एराकी का वाक्या अपनी जगह है। मैं इस्तिस्नाइयात से हट के बात करता हूँ, अमूमन सलाम का जवाब तो नहीं सुनाई देता। हुजूर देखते तो हैं, हम सुन नहीं सकते। जैसे कंधों पे फरिश्ते बैठे हैं, ये लिखते हैं, इनका कलम नहीं देख सकते, ये लिखते हैं, इनका कागज नहीं देख सकते, ये लिखते हैं, इनकी हरकत हम नहीं सुन सकते। ये और आलम में है, हम और आलम में है। हुजूर आलम बरज़ख़, आलम कब्र में है, हम आलम दुनिया में है। सलाम का जवाब तो देते हैं, सलाम सुनते भी हैं, लेकिन उनका जवाब हम नहीं सुन सकते। हजरत ईसा कैसे सुनेंगे? हजरत का सुनना किस वजह से होगा? बाकी उम्मतों को जवाब ना आया, बाकी उम्मतियों को जवाब ना आया, हजरत ईसा को जवाब क्यों आया है? ये वो सवाल है जिसका जवाब
सिर्फ अलमाए रहमत के पास मौजूद है। याद रखना, जब दीन पे एतराज होता है जवाब देवबंद वाले देते हैं, अगर देवबंद पे एतराज होता है जवाब अल्लाह का दीन देता है। हजरत कारी तय्यब साहब ने लिखा है, फरमाया लोगों याद रखना, एक बेटा अपने बाप का कहना न माने, बाप नाराज होता है, बाप की फरमा बर्दाश्त न करे, बाप गुस्से में होता है, बेटा बाप की बात माने, बाप खुश हो जाता है, बाप के काम को आगे फैलाए, वालिद खुश हो जाता है। हजरत आकिल इस्लाम मरकज नबुव्वत हैं, हजरत ईसा शाख नबुव्वत हैं, हजूर की वजह से ईसा नबी बने हैं, हजरत आक की वजह से ईसा को मकाम नबुव्वत मिला है, हजूर नबुव्वत देने वाले हैं, हजरत ईसा नबुव्वत लेने वाले हैं, मिन जानिबिल्लाह है, ये पहले हैं, असली नबी हैं वो बाप के हैं, अर्जी नबी हैं ये पहले हैं, अव्वली नबी हैं वो बाप में इनकी वजह से लेने वाले हैं। बल्कि इससे बढ़ के काई साहब फरमाते हैं, हजरत आप तो चीफ गेस्ट है, मेहमान खसूसी है, मेहमान खसूसी से पहले मेजबान ऐलान करता है फला मेहमान आने वाला है। हजरत ईसा फरमाते हैं, मुबशरम बिरसूल यती मिन बाद इस्मु मुहम्मद, और मैं तो ऐलान करने वाला हूँ चीफ गेस्ट हजरत आप आने वाले हैं। फरमाया हजरत ईसा को जवाब इसलिए आएगा कि हजरत ईसा ने हजरत आकिल अलैहिस्सलाम की जिम्मेदारी को पूरा किया। एक दज्जाल जो है, जितने दज्जाल पीछे आए हैं आप उन दज्जाला की तारीफ उठा के देखो, नबी मौजूद है, वक्त के पैगंबर से दज्जाल की लड़ाई होती है, कतल दाऊद जालूत आपके सामने मौजूद है, एक नबी अपनी उम्मत के दज्जाल को कतल करता है, यहां नबी ने अपनी उम्मत के दज्जाल को कतल किया है, लेकिन हजरत आक के दौर में दज्जाल नहीं आया, आ भी सकता नहीं था, फिरोज़ पैगंबर का मुकाबला नहीं कर सकता था। अब सहाबा करते, सहाबा के दौर में आया, ताबीन करते, ताबीन के दौर में आया, आखिर में हजरत ईसा को भेजा गया। इन्होंने दुआ मांगी थी, मुझे उम्मत मुहम्मदिया में रख दो, इन्हें भेजा गया, हजरत आक वाला काम ईसा ने मुकम्मल किया है। हुजूर बमंजिला बाप के हैं, हजरत ईसा बमंजिला बेटे के हैं, जब बेटा बाप के काम को पूरा करे बाप खुश होता है, हजरत आक के काम को ईसा ने पूरा किया, हुजूर खुश होकर सलाम का जवाब सुनवाएंगे, सलाम का जवाब सुनवाएंगे। आप कहेंगे बाप कैसे, बाप कैसे, माकान मोहम्मद रसूल अल्लाह रजुल हैं, मर्द हैं, कुरान कहता है मर्दों में हुजूर किसी के बाप नहीं है। इस एतराज का जवाब भी देवबंद वालों ने दिया है। फरमाया लोगों याद रखना, हजरत अब्दुल करीम नाबुलसी रदाबीन के बहुत बड़े इमाम हैं, फरमाते हैं लोगों जब जन्नत आएगी, जन्नत की जिंदगी की इब्तदा होगी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा हजरत मरियम आएंगी, इनके खावत नहीं थे वलमयम ससनी बशरुम वलम माकू बहजा, ये खावत की वाली नहीं थी, शादी शुदा नहीं थी, अल्लाह ने बगैर खावत के बेटा दिया है, तो अल्लाह पाक इसी मरियम का निकाह हुजूर पाक से करेंगे, हुजूर जन्नत में हजरत मरियम के खावन होंगे, हजरत मरियम बीवी होंगी, और हजरत मरियम हजरत ईसा की माँ है। जब माँ का खावन बेटे का बाप ही तो हुआ करता है, तो वालिद की नसीहत पे हुजूर पाक जवाब देंगे। फिर एक आख बात सुनिए, बाकियों को तो कब्र साफ न मिली, हजरत ईसा को कब्र साफ क्यों मिली? फरमाया जब बेटा बाप का काम करके आता है फिर बाप शाबाश देता है, अपने साथ मिटाता है, हुजूर ने शाबाश दी, सलाम का जवाब दिया, अपने साथ कब्र दी, अपने साथ मिटाया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम सलाम पढ़ रहे हैं, हुजूर जवाब दे रहे हैं, जहां यहूदियत ईसाइयत मिट रही है वहां अदम सिमा भी मिट रहा है। जो कहे हजरत आकिल इस्लाम के रोजे पे जाएं तो कैसे जाएं? ईसा अलैहिस्सलाम गए हैं, सलाम पड़ा है, अकीदा ईसा का भी यही है, हजूर ने जवाब दिया है, अकीदा नबी का भी यही। हजरत ईसा सलाम करके इस फितने को तोड़ रहे हैं, हुजूर जवाब देके फितने को तोड़ रहे हैं। पैगंबर के सिमा का इनकार इतना बड़ा फितना है, अल्लाह एक नहीं दो पैगंबरों से काम ले रहे हैं। अल्लाह पाक आपको और हमें सिराते मुस्तकीम अता फरमाए, कादियानियत की चालबाजों से उम्मत को आगाह करने की, इसके मुकाबला करने की तौफीक अता फरमाए, अकीदे खत्म नबूवत फैलाने की दिफा की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।